तो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो आज की वीडियो को शूट करते हैं यहीं से। उम्मीद है मेरी आज की वीडियो आपको पसंद आएगी। तो आज की वीडियो में बहुत मज़ा आने वाला है। तो चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। मेरी वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। उम्मीद है मेरी आज की वीडियो आपको पसंद आएगी। तो मेरे चैनल को जल्दी से लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। जरूरत ही नहीं है, जो है विरोध कुछ नहीं होता है। गिम्बल जी, हम रास्ते में पहुंच चुके हैं। ये मैं हूँ, ये मेरा कज़न है और हम बाइक ठीक करवाने के लिए जा रहे हैं। बाइक हम दे के आ गए थे और अब उसको लेने के लिए जा रहे हैं। वहाँ चली पत्ते मैं काट देना हाल आधे दिले आधे रहे। हाँ अब आ यार ये देखिए जी, हमारे गांव का स्कूल है। ये देखें गायें आ रही है। ये मैं जा रहा हूँ बहुत ही ज़्यादा गर्मी में, बहुत ही तेज़ धूप है यार। इधर हसन भाई यार, इधर हो जाओ, इधर हो जाओ। कौन रिकॉर्डिंग ऑफ करा? रुक जरा, हुने करना। ये देखें जी, हम कितनी आगे आ चुके हैं इतनी धूप में। ये चवल सा मुझे साथ ले आया है। एक तो इतनी गर्मी लग रही है मुझे तो यार। अरे ये देखो, ओ चले यार बात कर। तू नहीं सी बोलना। नहीं मैं ये देखें, जिसे मैं बोल दिया और पता तो मजाक का क्या मतलब बता देना ना मेहरबानी करके। ये देखें जी, हम रोड पर आ चुके हैं। इधर हो जा। ये देखें जी, गाड़ियाँ गुजर रही हैं इधर से। ओ इधर नहीं जान दिया, कंडा खो गया ये। तो जी हम बाइक सही करवाने के जिसको दी थी उसने हमें गिरा दे दिया और वो दुकान बंद करके भाग गया। यार इतनी धूप में इतनी दूर आए, ऊपर से उसने दुकान बंद कर दी। तो जी जैसे कि आपने देखा कि हम खज्जल ख़राब होकर आ चुके हैं। तो आज है जुम्मा, तो अब मैं थोड़ी देर के लिए सांस लूँगा पंखे के नीचे, पसीने सुखाऊँगा और फिर नहा के नए कपड़े डालूँगा और फिर जुम्मा पढ़ने के लिए जाएंगे। तो मेरे साथ ही रहिएगा और मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो जी मैं तैयार हो चुका हूँ, अब जाने लगा हूँ जुम्मा पढ़ने के लिए और मिलते हैं आपको जुम्मे की नमाज़ के बाद। तो जी मैं जुम्मा पढ़ के आ चुका हूँ। तो अब तो यार जुम्मा पढ़ के आ चुका हूँ, अब क्या करने के लिए कुछ भी नहीं है, इतनी गर्मी है। तो अगर यार ये क्या इसकी वजह से मैं डर गया यार। तो आज की वीडियो को ख़त्म करते हैं यहीं से। उम्मीद है मेरी आज की वीडियो आपको पसंद आएगी। मिलते हैं आपको फिर किसी दिन किसी और वीडियो में। खुदा हाफिज़।